So you're recording? You're seeing the recording hand as well, right? The recording circle. Okay. Okay. So today, no more trades here. You just hit the stop loss and that's it. I already placed an order to sell it here actually, but it doesn't look like we'll be hitting it today. Okay, so we'll start our this session. Any queries, just let me know regarding the videos I've shared with you, last videos, or any other queries about any other videos. Any of you have done the homework? Maybe I just check one or two. Sharma. Okay, I think he has done. Not volatile, right? First time volatility. Okay, so now we will be doing first the volatility and non-volatility, that topic. So, and then we'll do the next of the topics. So Sharma, he did right here, but I said you are supposed to read the order flows basically based on the volatility. You are supposed to read the order flows. Okay, because this is pretty simple, right? You can figure out where the market is non-volatile and then where it's getting volatile. Now you can figure out that thing. But it's about reading the order flows, really. That reading that volatility and non-volatility, how it helps the order flows to understand the market better. So let me... right here. So far I've not shared with you last day. I mean, I think 18 and on 19th, we don't have any videos here. 18th and today's sessions. I have all the recordings ready. I just have to upload and share with you. Oh, sorry. Where am I going? And the talks we will be having here, this is just the basics. So once we do the advanced course, we'll be talking more in depth. And some of you were asking me about the English, the language. But the problem is now, you know, if I start doing both the languages, then it will be really hectic for me, as well as you guys will be missing a lot of contents. You know, so in English, I think we have enough content. I mean, you can just go through the member section. You'll be seeing a lot of contents on the English, but in Hindi, we don't have much. But anyhow, the plan is I'll be doing like on Monday, I'll be doing in Hindi. On Tuesday, I'll be doing in English. So from next week, I'll try to do it that way. So on Monday, because all the entire advanced course, I plan to do it on the live market. So with the live trades, and I'll be just going through the live market thing and discussions and everything. So that's how I'm planning to really complete that advanced course, so that everything can be trained on the live market. And, you know, this will be just one stage you'll be completing in this next 2-3 weeks. But I hope I'll be continuing this entire process till the time I'm in financial hub India training people, because I liked this process too much, really, because somehow I'm tracking my own things and I'm capturing the entire thing in a video format. So this is great. I mean, for me, this is working out a lot
in a lot better way. I don't know how it will help you guys, but for me, as I already told these things, right? In I think last to last Sunday session, somehow this is a video journal for my own trades, you can say, you know, and I've never done this way. So this is a collection of my things, my own process, my own thinking. So that's very much helpful for me. So hopefully I'll continue this process, you know, and in next 2-3 weeks, I'll be trying to cover up, wrap up all the things actually in the advanced course. What are the advanced things we see really on the charts and everything? Like when you open up the chart, then what are you supposed to see and all those things. But this will be a long-term process. I'll keep doing these things. And then I think hopefully I'll assign Sharang if he has some good time. Then I'll just send all my videos on a daily basis to Sharang. So he will just figure out the distribution. Like let's say today I recorded 4 videos. And in there maybe I'm talking about order flows. In some videos I'm talking about LOC. In some videos, you know, there are different sections I'll be talking about. So it will be hectic for me to distribute all the to divide all the sections and assign each section to individual categories in the member section. That will be really tough and time consuming. And if I start doing that, then it won't be possible to continue this really, So hopefully I'll find Sharang. If he has some good time, then he can assign those things in different folders. That way things will be organized as well, And if you don't have time, then maybe I'll be just giving you the entire videos, and I can write a summary that today we talked about LOC, we talked about order flows, we talked about change of trend, and then to reach that particular topic, you'll have to go through the entire videos. That's the only part. But anyhow, each video won't take much time. It will not be more than 10 minutes really. So it will just be a wrap up thing. Like what's now going on, what I'm doing, and how it's going on, like that, those parts. And why I'll be doing that, because that way I can share with you a lot of things, which is not possible otherwise. Otherwise, if I just sit after 3:30 or 4 o'clock and I think, okay, what to talk about today, the topics will be over someday. But I'm damn sure if I keep doing this process on the live market in my trades, it's a never-ending process. Then new things will keep coming, and even I don't know what is gonna come in. So that way this will be helpful. Okay, so recording or no? Yeah. Okay. So volatility, we are doing, and in volatility, we need to see using the volatility how we can figure out the order flows. Let me talk in Hindi now onwards, since we have done the volatility and non-volatility in Hindi, so it will be helpful for those guys who can understand the English as such. Okay. So yahan se lete price, yahan se इसका जो मोमेंटम है इसको ट्रैक करते हैं ऊपर की तरफ. सो बेसिकली ये देखना है कि वोलेटिलिटी को यूज करके आपको प्राइस एक्शन का जो मोमेंटम है उसमें जब चेंजेस आ रहे हैं तो उसको किस तरीके से ट्रैक कर सकते हो. लेट्स से कोई अप ट्रेंड चल रहा है और हम लोग सिर्फ बाइंग का देख रहे हैं एंड सडनली हमें उसमें कुछ वोलेटिलिटी का चेंजेस दिखा, तो वहां से बेसिकली रिवर्सल का साइन ले सकते हैं हम लोग. जब भी कोई ट्रेंड है और उस ट्रेंड की एक्चुअली बेसिकली वोलेटिलिटी नॉन वोलेटिलिटी इज नथिंग बट चेंज ऑफ स्ट्रक्चर है. आप कोई भी चीज ले लो प्राइस एक्शन ऑर्डर फ्लोस में, कोई भी मैं ऑर्डर फ्लो की बात करूँ, चेंज ऑफ ट्रेंड की बात करूँ, किसी का भी बात करूँ, फाइनली वो जाके ऑर्डर फ्लो का एक हिस्सा होता है, एंड चेंज ऑफ सॉरी ऑर्डर फ्लो का नहीं, चेंज ऑफ स्ट्रक्चर का हिस्सा होता है. हालांकि सब कुछ तो ऑर्डर फ्लो इज फ्लोस ही है ऑब्वियसली, बट जब भी कोई टॉपिक की बात होती है जैसे चेंज ऑफ ट्रेंड, वोलेटिलिटी, रिवर्सल बार, कहीं ना कहीं वो एक ही जगह पर जाके कनेक्ट होता है. वो है कि आपका चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, ओवरऑल जिस स्ट्रक्चर को फॉलो किया जा रहा था उस स्ट्रक्चर में कोई ना कोई चेंजेस आ रहे हैं. सो अगर हमारी जब भी हम चार्ट को देखें उस टाइम में अगर दिमाग में वो रहे कि चलो अभी जहाँ पे भी मैं बाय कर रहा हूँ या जो भी ट्रेंड के साथ मैं काम कर रहा हूँ उस ट्रेंड का स्ट्रक्चर क्या है, उसको थोड़ा समझ ले जब भी काम करते कोई भी ट्रेंड के साथ,
और ये जो वोलाटिलिटी नॉन वोलाटिलिटी चेंज ऑफ ट्रेंड, ये तो बस एक टर्म मुझे इंट्रोड्यूस करना था क्योंकि एक टॉपिक बनाना है, बाकी चीज़ें तो वही है कि मार्केट का स्ट्रक्चर क्या है। अगर आप ये सब नाम नहीं भी लेते हो, सिर्फ मार्केट के स्ट्रक्चर से भी अगर आपको समझ में आता है, फैंटास्टिक, वेरी गुड, यू नो। सो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो मोमेंटम है, इसके आगे का भूल जाओ, जी इसके आगे जो भी कुछ हुआ है भूल जाते इसको, यू नो। सो लेट्स अज्यूम कि आप इसको ट्रेड करते जा रहे हो, तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंडिंग मार्केट दिखता है, राइट? काफ़ी स्ट्रॉन्ग मार्केट है, नॉन वोलाटाइल मार्केट है, क्योंकि नॉन वोलाटाइल मार्केट है इसीलिए स्ट्रॉन्ग है। क्योंकि देखो, स्ट्रॉन्ग मार्केट होने के लिए क्या चाहिए? अगर मार्केट ऊपर की तरफ जा रहे हैं और उसको हम लोग स्ट्रॉन्ग बोल रहे हैं, इसका मतलब उसमें बायर्स की जो ताकत है, इट शुड बी डोमिनेटिंग, काफ़ी डोमिनेटिंग ताकत होनी चाहिए बायर्स की। सेलर्स उसमें खास आ नहीं पा रहे, जम नहीं पा रहे सेलर्स का, यू नो। सो उसी टाइप का मार्केट को हम लोग बोलते हैं कि चलो काफ़ी स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड है या काफ़ी स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड है। तो ये वैसी टाइप का मार्केट है, सेलर्स खास आ नहीं पा रहे। कितना ब्लैक कैंडल्स दिखाई दे रहा है आपको? हालांकि ब्लैक कैंडल की सबसे जज नहीं करना है, लेकिन इन ए नॉर्मल वे अगर आप देखोगे, इसमें ज़्यादा ब्लैक कैंडल है नहीं, बन ही नहीं पाया ब्लैक कैंडल्स। मैक्सिमम जो कैंडल्स है, दैट्स आर दोज आर व्हाट, ब्लू कैंडल्स, मोमेंटम वाली कैंडल है ऊपर का। और जो भी ब्लैक कैंडल बने नीचे, वो मैक्सिमम ब्लैक कैंडल्स में शेडोज है। जब भी बने, नेक्स्ट कैंडल ने खींच लिया पूरा का पूरा, राइट? तो ये एक साइन होता है कि काफ़ी अच्छा मार्केट है, सेलर्स को आने नहीं दे रहे अंदर, जुबजब ऊपर जा रहे हैं, राइट? तो ये होते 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 फिर जब तक यहाँ पे भी मार्केट है, तब तक सब कुछ ठीक है, यहाँ पे भी सब कुछ ठीक है, राइट? आगे का कुछ नहीं मालूम, लेकिन फिर जब ये मोमेंटम आता है, यहाँ पे चीजें कुछ फिशी लगता है। पहली बार सेलर्स की थोड़ा ताकत दिखने को आ रहा है, पहली बार। अभी यहाँ पे उल्टा हो रहा है एक्चुअली, लोअर हाइस को अगर आप नहीं भी देखते हो, तो भी अगर आप सिर्फ ब्लैक कैंडल्स को भी देखते हो ना, ऊपर जाने के लिए देखो छोटे छोटे कैंडल्स में ऊपर जा रहे हैं और नीचे जब से नीचे आता है, फिर थोड़ा बहुत फ्लैटिश उतना खींच नहीं पाते, फिर जब से नीचे आता है, यू नो। सो यहाँ से क्या समझ में आया कि चलो सेल ऑफ है, लेकिन उसके बाद ही इमिडिएटली खींच लिया मार्केट ने। अभी अगर मैं इस प्राइस एक्शन कंटेक्स को रीड नहीं कर रहा हूँ कि ये चीज़, ये एक सेक्शन हो गया और ये एक दूसरा सेक्शन हो गया, यहाँ से लेके ये नॉन वोलेटाइल काफ़ी स्ट्रॉन्गली मूविंग ऑप्शन था, उसके बाद सडन ये पुश आना, अगर मैं इन दोनों चीज़ों को रीड नहीं कर रहा हूँ और सिर्फ मैं ये हिसाब से देख रहा हूँ कि चलो मोमेंटम है, फिर एक रिट्रेसमेंट हुआ, फिर मोमेंटम है, क्या समझ में आया? माइनर स्विंग है, एक 20 मैक्सिमम 10-20% का रिट्रेसमेंट है यहाँ से लेके यहाँ तक, ज़्यादा नहीं है, माइनर स्विंग ऑलमोस्ट है, राइट? मैक्सिमम 20% होगा इसमें। सो इट्स गुड, एवरीथिंग इज गुड, बहुत अच्छा लग रहा है सब, है ना? प्लस इसमें जब खींचता है तभी ये मोमेंटम भी आ चुका था टुवर्ड्स अपसाइड, लेकिन नहीं, इतना आसानी से नहीं लेना है इसको, क्योंकि ये मोमेंटम की वजह से है, क्योंकि जो स्ट्रक्चर है इसका, ये जो स्ट्रक्चर है, देखो ये मोमेंटम, ये ऊपर की तरफ के ये जो मोमेंटम है, ये तब माइनर स्विंग होके करेक्टिव, एक अच्छा करेक्टिव स्विंग आना, फिर ये स्ट्रॉन्ग वाली मोमेंटम जो कि ओवरऑल ट्रेंड के साथ है, ये सब बातें तभी अच्छा है जब उसका जो मेन, उसका जो यू नो बैकबोन है, जो उसका जो बेस है, इसका बेस कौन है? ये है, इसका बेस ये नहीं है, इसका बेस ये है। किस सेंस में इसका बेस ये है? क्योंकि आप इसको किस हिसाब से जज कर रहे हो? अगर मैं सिर्फ ये मोमेंटम को अगर आप इससे हटा दोगे, ये मोमेंटम और ये मोमेंटम से अगर इसको हटा दोगे, तो इसका कुछ वैल्यू नहीं है, सिंगल एक अप मूव है। इसका वैल्यू तभी है जब ये मोमेंटम साथ में है कि इम्पल्स मूव है, एक माइनर स्विंग है, फिर प्राइस टर्न किया, यू नो, तब जाके इसकी कीमत है। सो आप इन दोनों को अलग करके नहीं देख सकते, जस्ट बिकॉज अरे यहाँ से तो अच्छा मोमेंटम आया तो फिर सब कुछ अच्छा है, नहीं। क्योंकि ये जो पीछे हुआ है, पीछे दो स्विंग में जो चीज़ हुआ है, उसका असर कहीं ना कहीं सामने होने वाला है उसका। सो फर्स्ट टाइम जब भी वोलेटिलिटी आता है, एक नॉन वोलेटाइल मोमेंटम की बात, वहां पे आपको केयरफुल रहना है, आपको केयरफुल रहना है कि चलो ये जो मोमेंटम था, ये मोमेंटम आगे पता नहीं कितना दूर कंटिन्यू रहे, बिकॉज ऑफ दिस चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, बिकॉज ऑफ दिस चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। एंड कहीं ना कहीं यह मोमेंटम हुआ, फिर ये हाई ब्रेक हुआ, हाई के ऊपर उतना सस्टेन नहीं कर पाया बेसिकली,
फिर उसके नीचे आ गया, फिर ये जाता है अच्छा अभी किस तरीके से इसको आगे लेके जाना है, किस तरीके से समझना है। ये सेल ऑफ आपका फर्स्ट हिंट है कि यहाँ पे जो वन साइडेड बाइंग हो रहा था, ये वन साइडेड हम लोग एकदम ब्लाइंडली बाय कर रहे थे कहीं ना कहीं। जैसे ऐसी सिचुएशन में मैं एक मिनट में जाके माइनर स्विंग पे भी बाय करूंगा, ये सिचुएशंस में, ये नॉन वोलेटाइल मोमेंटम में इतना बुलिश हूं मैं, वन मिनट में जाके वन मिनट का माइनर स्विंग को भी मैं खरीदना चाहूंगा, दैट्स ओके फॉर मी। बट ये होने की बात जब ये हो रहा है इसमें मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि अभी इसको प्रूफ करना बाकी है क्या ये लेंथ और ये लेंथ सेम है, नहीं है राइट। तो क्योंकि ये लेंथ इतना लंबा है और अंदर ही अंदर बहुत सारे माइनर स्विंग तो नहीं है लेकिन छोटे छोटे पुशेस है, छोटे छोटे पुशेस है इसके अंदर अंदर। मतलब यहां से ये समझ में आता है कि सेलर्स की थोड़ा बहुत कोशिश है लेकिन बायर्स ओवरटेक करता है, सेलर्स की थोड़ा कोशिश है बायर्स ओवरटेक करता है, यू नो सेलर्स की थोड़ा कोशिश है बायर्स ओवरटेक करता है, यू नो ये चीज देखना काफी इंपॉर्टेंट है। ये चीज मार्केट में अगर दिखे तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इवन ये चीज इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि वन वे अगर तीन कैंडल बन जाना और इस तरीके से जहां पे थोड़ा सेलर्स की कोशिश होती है और मार्केट खींच लेता है, फिर सेलर्स कोशिश कर मार्केट खींच लेता है, मार देता है उसको, यू नो। So you see what? You see a fight and win, fight and win, fight, win, fight, win. That's very important. और ये तो one way market है, तो इससे अच्छा situation इसमें है basically, क्योंकि यहाँ पे आपको sellers की जो हार है, the sellers are losing. You can see that. That's important. Okay. So आगे कैसे लेके जाना है, ये first move है, फिर ये next move है। यहाँ से हमें समझ में आया कि market में volatility काफी आ गया, sellers का काफी बड़े swing आपको मिल गया, then price goes up, लेकिन अभी भी आप रिवर्सल का देख नहीं सकते बेसिकली। रिवर्सल के लिए आपको और आगे थोड़ा थोड़ा देखना है, आगे चलो। अभी यहाँ से रिवर्सल यहाँ पे आपको फर्स्ट हिंट मिलता है कि ये मोमेंटम चलने वाला नहीं है, लेकिन हमें नहीं ये नहीं पता कि यहाँ से ये डाउन ट्रेंड में जाने वाला है या साइडवेज में जाने वाला है, वी डोंट नो। सिर्फ इतना मालूम है कि चलो ये जो मोमेंटम है, ये मोमेंटम में कोई तो एक पॉज आने वाला है, ओके, इट्स गोइंग टू बी पॉज। इतना स्मूथ मोमेंटम आगे नहीं देखने को मिलेगा आपको जब तक फिर से ऐसा एक रैली बिल्डअप नहीं होता है ऊपर की तरफ, और जनरली बहुत मुश्किल से होता है एक्चुअली। एक बार ये मोमेंटम आने के बाद फिर वो फ्लैट बैठ जाके फिर वो बहुत टाइम पास करके फिर नेक्स्ट रैली बिल्डअप होता है, यू नो। सो अभी जब सेकंड स्विंग होता है, फिर सेकंड स्विंग हाई के ऊपर होल्ड नहीं कर पाता है। अभी यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात है कि अगर हम ये लगता है कि चलो ये जो सेल ऑफ था इसको ओवरटेक करके अभी बायर्स ने फिर से कंट्रोल ले लिया और ये वही बायर्स है जो इसको लीड कर रहे थे ये रैली को, तो फिर ऐसा क्या है कि हाई के ऊपर भी नहीं होल्ड कर पाया, ऐसा क्यों है? इसके ऊपर तो कम से कम होल्ड करना चाहिए था हाई के ऊपर, लास्ट लोअर लास्ट स्विंग हाई, क्योंकि ये सेलर्स का एरिया है बेसिकली। फिर से जब प्राइस वहां पे गया, फिर से सेलर्स ने अटैक किया और फिर से नीचे आ गया, तो अगर ये रैली इज फॉलोड बाई ये रैली तो फिर ये होल्ड क्यों नहीं कर पाया? सेकंड हिंट, अभी भी नहीं मालूम क्योंकि हायर हाई हायर लोस बिल्डअप है, ठीक है। नेक्स्ट ये स्विंग बनता है, फिर कोशिश करता है और ये टॉप है। अभी आप देख रहे हो हाई का जो ब्रेक्स है धीरे धीरे कमजोर होता जा रहा है, मैं सॉरी माउस का थोड़ा प्रॉब्लम है, एक मिनट, ओके नाउ इट्स ओके। सो यहाँ पे हाई को ब्रेक करके फिर से जा पाया लेकिन यहाँ पे भी नहीं जा पाया। So what's happening? कहीं ना कहीं अटक रहा है ना मार्केट, ऊपर जाने के लिए अटक रहा है, वो स्ट्रगलिंग समझ में आ रहा है, जो बायर्स की जो स्ट्रगल है वो समझ में आ रहा है, वोलेटिलिटी। बट शुरू कहाँ से हुआ था सब कुछ? यहाँ से, राइट। सो ये आपका ऑलमोस्ट फाइनल हिंट आप कह सकते हो, क्योंकि बाय द टाइम ये यहाँ पे आ जाए, हमारा हायर लोस यहाँ पे आ गया, चेंज ऑफ ट्रेंड यहाँ पे आ गया हायर लोस, तो ओवरऑल जो स्ट्रक्चर अभी तक टूटा नहीं था, हायर हाई हायर लोस का जो स्ट्रक्चर वो धीरे धीरे करीब आता जा रहा है, एंड देन फिर से नीचे आता है, फिर यहां से कोशिश करता है उसी हाई को, ये डबल टॉप था और फिर फाइनल ब्लो तो इसने दे दिया, ये जो ब्लैक कैंडल है इसमें खत्म कर दिया। बाकी अभी कुछ मतलब दिस इज द एंड, इसमें अब यहाँ पे कहाँ पे एंट्री करना है, कैसे करना है, वो सब बात की बात है, वो सब नहीं अभी नहीं चाहिए। अभी सिर्फ हमें सिर्फ जो ऑर्डर फ्लो है उसको समझना है, किस तरीके से वोलेटिलिटी आपको फर्स्ट हिंट देता है, फिर यू नो फिर ये जो ब्लैक कैंडल है, अगेन ये तो ओवरऑल पूरी मार्केट धीरे धीरे वोलेटाइल हो गया यहाँ पे, फिर ये फ्लैट मार्केट एंड लावला जो भी है आगे, राइट। तो इसमें ट्रेड करके उतना खास मजा नहीं है, हालांकि इसमें ट्रेड करके मजा है, क्योंकि इसमें आप बहुत एग्रेसिवली ट्रेड करोगे, इसीलिए बी वेरी केयरफुल।
क्योंकि इसमें ऐसा सिचुएशन आता है कि शायद आपने यहाँ पे बाय किया और ऐसे मूव से अगर आप बीच में से सिर्फ बहुत वन और टू और थ्री और मिल गए इसीलिए निकल जाओगे तो फिर बड़े मूव आपको नहीं मिलेगा, नहीं लेने को मिलेगा, यू नो. सो इसीलिए आप फटक से निकल नहीं सकते क्योंकि ऐसे मूव आप मिस नहीं कर सकते हो जहाँ पे मार्केट जुब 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 जस्ट इट्स जस्ट गोइंग अप, यू नो. मैं ये नहीं बोल रहा कि आपको एकदम टॉप पे निकलने को मिलेगा, नहीं मिलेगा टॉप पे निकलने के लिए क्योंकि आपका स्टॉप लॉस ट्रेल होता जाएगा नीचे के लेवल पे, राइट. सो टॉप पे नहीं निकलने को मिलेगा, लेकिन फिर इसमें मोमेंटम भी बहुत बढ़िया मिलता है आपको, बहुत बड़े बड़े मोमेंटम्स इसमें मिलती है क्योंकि यू नेवर नो ये मोमेंटम कब तक रन होने वाला है ऊपर की तरफ. दैट्स वन थिंग. सेकेंडली क्योंकि आप इसमें बहुत एग्रेसिवली एंट्री लोगे 1 मिनट टाइम फ्रेम में, यू नो, माइनर स्विंग्स एंड ऑल दोस थिंग्स, सो यू नीड टू बी वेरी केयरफुल. और मैक्सिमम जो एग्जिट्स इसमें आप लोगे दैट्स बेस्ड ऑन ऑर्डर फ्लोस, क्योंकि इसमें आपको हायर लो के हिसाब से जनरली कोई भी ट्रेड में एंट्री होने के बाद हायर लो के हिसाब से स्टॉप लॉस को ट्रेल किया जाता है, लेकिन इसमें आपको हायर लॉस नहीं मिलेगा. फिर वो नहीं मिलता तो की लेवल के हिसाब से ट्रेल करते हैं, इसमें भी आपको की लेवल नहीं मिलेगा, यू नो. तो अगर मिला वो है सिर्फ ऑर्डर फ्लोस. इन टर्म्स ऑफ की लेवल भी अगर मैं देखूँ तो ये की लेवल है, चलो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, यू नो, इसके नीचे यू कैन ट्रेल द स्टॉप लॉस, बट ये भी उतना लॉजिकल नहीं है, उतना लॉजिकल नहीं है इसमें, बिकॉज ये तो होने के बाद आपको मालूम चला. हाँ, इसमें ये चीज हो सकता है कि चलो आप इसके नीचे आप स्टॉप लॉस को ट्रेल कर दोगे क्योंकि बाय द टाइम आप ये प्रेडिक्ट करोगे कि यार ये जो मोमेंटम है, ये मोमेंटम अगर यहाँ से इतना आ जाता है तो ये तो वोलाटाइल हो गया ना, वोलाटाइल हो गया, फिर वोलाटाइल में मुझे नहीं रुकना है, मुझे इसका हिस्सा बनना है और ये जब खत्म होता है मुझे निकलना है. सो दिस मेक सेंस, बट बहुत बड़ा आपको ऐसे भी नहीं मिलेगा यहाँ पे. फिर भी इसने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके फिर भी एक ब्रेकडाउन दिखा रहे हैं, कुछ चांस आपको दिया है, ये बहुत बार नहीं मिलेगा आपको, बहुत बार ऐसी सीधा कट से मारेगा ये, राइट. तो इसमें फिर एक बैकअप ऑप्शन ये है, ये जब स्टॉप लॉस ट्रेलिंग की बात करेंगे तब आएंगे ये सब. 1 आवर के हिसाब से ट्रेल करते जाते हैं, बट यू नो 1 आवर के हिसाब से वो उतना लॉजिकल स्टॉप लॉस नहीं है, वो सारी चीज़ें ठीक है अपनी जगह पे, लेकिन जो अल्टीमेट जो बेस है दैट शुड बी ऑर्डर फ्लोस. अगर आप ऑर्डर फ्लोस के हिसाब से स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हो then you can take 400-500 points also. क्योंकि कोई चीज़ अगर 200 point उसको जाना है, देखो बिना स्विंग का कितना खींचेगा, 20 point, 30 point, 40 point, फिर तो एक छोटा स्विंग बोलो, माइनर स्विंग बोलो, मेजर स्विंग बोलो, मार ही देगा, फिर नेक्स्ट रैली शुरू करेगा. क्योंकि अगर कोई चीज़ को 300 point ऊपर खींचना है तो वन वे खींच नहीं सकता, स्विंग के साथ उसको जाना पड़ेगा. सो अगर आपको 300 point लेना है तो आपको ऑर्डर फ्लोस को समझना पड़ेगा, राइट. ओके, सो ये नॉन वोलेटाइल मोमेंटम से. अच्छा, इसमें और एक इंटरेस्टिंग बात है, एडवांस में आएंगे सारी चीजें. वोलेटिलिटी में क्या बात कर रहा था कि इट शुड नॉट, ये जो पुश है ना, ये पुश ज्यादा नहीं आना चाहिए, राइट. अगर इतना आ रहा है तो ये वोलेटाइल है, लेकिन मैं इसको नॉन वोलेटाइल बोल रहा हूँ. हालांकि इसको अगर देखोगे बहुत पुश है, बहुत पुश है कि नहीं, ये बाइंग का पुश है ना, बाइंग का पुश, फिर भी क्यों बोल रहा हूँ. सो दैट डिपेंड्स ऑन द रेंज. कोई चीज इस तरीके से जाना और कोई चीज इस तरीके से जाना, हालांकि इसमें है बायर्स एंड सेलर्स, लेकिन मार्केट में वोलेटिलिटी ओवरऑल नहीं है. वोलेटिलिटी ओवरऑल इन टर्म्स ऑफ बायर्स एंड बाइंग एंड सेलिंग, कोई चीज 200 पॉइंट गिर के 100 पॉइंट खींचता है, 200 पॉइंट गिर के 100 पॉइंट खींचता है, और कोई चीज 10 पॉइंट गिर के 5 पॉइंट खींचता है, 10 पॉइंट गिर के, तो क्या हम सेम चीज सेम कंसिडर करेंगे? नहीं करेंगे, राइट. कि बाइंग और सेलिंग में उतना वोलेटिलिटी जितना वोलेटिलिटी यहाँ पे है, हालांकि यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ थ्योरेटिकल अगर मैं बात करूँ तो दोनों सेम चीज है, रिट्रेसमेंट की सबसे सेम चीज है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ प्राइस एक्शन ऑर्डर फ्लोस अलग चीज है, देखने का तरीका अलग है. फिर तेरे हो अभी कंफ्यूज नहीं करते इसको. इन अ फर्स्ट लुक यू नो एक छोटा सा रेंज के अंदर है, एंड देन फर्स्ट ऑर्डर फ्लोस आपको कहाँ पे मिलता है? फर्स्ट ऑर्डर फ्लोस एक्चुअली कुछ चीजें यहाँ पे भी है. जैसे यहाँ से लेके अगर यहाँ तक का आप ऑर्डर फ्लोस को देखोगे, ये सेल ऑफ स्विंग्स ज्यादा नहीं है, ये सेल ऑफ स्विंग थोड़ा कंफ्यूजिंग है, क्योंकि आप देख लो बाइंग पुशेस भी है,
सो बेसिकली अगर मैं 5 मिनट की जगह पे 1 मिनट में जाऊँ तो ये कहीं ना कहीं ऐसा दिखेगा, यू नो. लेकिन फाइनली एट द एंड जो हुआ ये थोड़ा अलग था. दिस वन छोटे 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 मोमेंटम की बात, एक बड़ा सा मार दिया उसने, और बड़ा सा मार दिया, दैट्स गुड. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि एंड ऑफ द रैली क्या हुआ, ये प्रॉब्लम है. ठीक है, रिवर्सल बार, राइट. तो ये आपका फर्स्ट हिंट है. तो आपने आपने देखा होंगे जो लोग 3 बार ट्रेड करते हैं, रिवर्सल बार ट्रेड करते हैं, तो वो लोग बोलते हैं कि एंड ऑफ द रैली देखा करो. एंड ऑफ द रैली आई मीन अप ट्रेंड है, हैंगिंग मैन जिसको बोलते हैं एक्चुअली. एनीवेज वो छोड़ दो, जो भी है इसमें बात करते हैं. नाउ एंड ऑफ द रैली, एंड ऑफ द सेल ऑफ रैली. अभी देखो ये पिन बार यहाँ पे भी है, ये पिन बार यहाँ पे भी है, लेकिन दोनों में क्या फर्क है? ये पिन बार या ये रिवर्सल बार बेटर टू से रिवर्स, क्योंकि पिन बार के नाम से लोगों ने नाम खराब कर रखा है प्राइस एक्शन का, कैनलिस्ट का नाम खराब कर बदनाम कर रखा है उसको. सो लेट्स नॉट से पिन बार, लेट्स से रिवर्सल बार, क्योंकि पिन बार में ये हो जाती है कि लोग फिर पिन उसको पिन जैसा ढूंढने लग जाता है, यू नो. उस तरीके से सीखा है क्या? काफी लोगों ने सीखा है उस तरीके से, वही प्रॉब्लमेटिक है. इतना शेडो होना चाहिए, नीचे शेडो है, ऊपर ही है, दोस आर नॉनसेंस. सो लेट्स से रिवर्सल बार, वो चाहे ये होता ये है, या इसी सेम जगह पे चाहे ये कैंडल भी होता तो भी मैं सेम चीज ही बोलता, राइट. सो कुछ ऐसा पिन बार की स्पेशलिटी नहीं है इसमें. नाउ लेट्स से यहाँ पे ये जो रिवर्सल बार है, ये रिवर्सल बार ये सेल ऑफ रैली के बाद मिला है, और ये रिवर्सल बार कि बैकग्राउंड में कोई सेल ऑफ रैली नहीं है. मे बी 1 मिनट में जाओगे तो अलग पिक्चर हो, लेकिन 5 मिनट की बात करते जो भी टाइम फ्रेम इसमें है, राइट. इवन ये जो पिन बार है, ये पिन बार के पीछे, ये सॉरी ये रिवर्सल बार के पीछे क्या, अगर बैकग्राउंड में देखो तो ये दो कैंडल है, छोटे छोटे कैंडल्स है, कोई ऐसा सेल ऑफ प्रेशर एज सच नहीं है. सो दैट मैटर्स, वो मैटर करता है कि इसमें और इसमें फर्क क्या है. इसमें आने से मैं उतना पैनिक नहीं हूँ, अगर मैं शॉर्ट कर रहा हूँ मैं उतना पैनिक नहीं हूँ. ठीक है, सपोर्ट है, पीछे का लो है, वहां से थोड़ा बाइंग को तो आता ही है, लेकिन सेल ऑफ सेल ऑफ सेल ऑफ सेल ऑफ सेल ऑफ, फिर जनरली जनरली क्या होता है, एंड ऑफ द सेल ऑफ. आई मीन कोई रैली को, कोई रैली अगर 200 से 100 पॉइंट नीचे आना है उसको, लेट्स से 100 से उसको टर्न मारना हो और स्मूथली सेल ऑफ हो रहा है, तो अब हमेशा देखोगे जो एंड ऑफ द रैली होता है ना, वो काफी स्मूथ होता है, एकदम से जब से नीचे मारते हो, या अगर ऊपर भी खींचते हैं तो उसको एग्जॉस्टन स्विंग बोलते हैं, जहां पे एग्जॉस्ट हो जाती है सेल ऑफ. ओके, सो दिस कैंडल शुड कम्युनिकेट विथ यू द ऑर्डर फ्लोस, द ऑर्डर फ्लोस, यू नो. सो अगर मैं यहाँ पे सिर्फ ये कैंडल को दिखाऊँ इन टर्म्स ऑफ यू नो वोलेटिलिटी, वोलेटिलिटी, ये वोलेटिलिटी कहाँ पे आया? मतलब जैसे अभी थोड़ी देर पहले मैं बात कर रहा था, इसमें और इसमें फर्क है बहुत फर्क है, हालांकि देखने में सेम है लेकिन बहुत फर्क है. फिर इसमें जिस चीज को मैं प्रायोरिटी दूंगा, बायर्स और सेलर्स का मोमेंटम की, बिकॉज ऑफ हाई लेंथ, इसमें मैं उतना नहीं दूंगा इसको प्रायोरिटी. बट व्हाट इफ कोई चीज इस तरीके से चल रहा है और जुब क्या हुआ अचानक से, यू नो, थोड़ा सोचने वाली बात है. यहाँ पे अभी तक तो नहीं गिर रहा था, अभी तक तो एक रेंज में चल रहा था, रेंज इन द सेंस ऐसे भी रेंज होते, ये भी रेंज होता है, राइट. तो एक छोटा सा रेंज में चल रहा था अभी तक, तो उतना खास मोमेंटम आ नहीं रहा था मार्केट में, बट सडनली जुब, राइट. सो दिस शुड मेक यू कन्फ्यूज, दिस शुड मेक यू थिंकिंग, दिस शुड मेक यू थिंक. ये सारी चीजें ऑर्डर फ्लो से, ये सारी चीजें आपको सोचना है बेसिकली. सो एंड ऑफ द कोर्स मुझे आपको कोई कंटेंट यहाँ से सिखाना नहीं है, एंड ऑफ द कोर्स मैं ये चाहूंगा कि आपका स्किल से डेवलप हो जाए, क्योंकि मार्केट में इतना सारे पैटर्न, इतना सारे प्राइस एक्शन ऑर्डर फ्लो से, इट्स नॉट पॉसिबल कि मैं आपको, और उस तरीके से कोई सीखता भी नहीं है. ये तो जो सोच है वो सोच मैं आपको देना चाह रहा हूँ, वो सोच आप मुझसे ले लें और आप उसको अप्लाई करते रहे जाए, ऑटोमेटिकली यू विल गेट द आंसर. वंस यू स्पेंड लॉट ऑफ टाइम ऑन द चार्ट्स, ऑन द स्क्रीन, यू विल फाइंड द आंसर्स ऑटोमेटिकली, क्योंकि ये सिर्फ एक ही बार नहीं हो रहा है, यू विल फाइंड थाउजेंड्स ऑफ टाइम्स दिस आर हैपनिंग इन द मार्केट. और वो जो थाउजेंड्स ऑफ टाइम्स हो रहा है ना मार्केट में, सो दोज आर द आंसर्स, उस चीज को कैसे हैंडल करना है आपको. नाउ सो यहाँ से क्या कम्युनिकेट होता है इन टर्म्स ऑफ वोलेटिलिटी, ये नॉन वोलेटाइल मोमेंटम से सडनली प्राइस वोलेटाइल होता है, सडनली प्राइस वोलेटाइल होता है. नाउ यहाँ पे देखो मैं अपोजिट का बात भी नहीं कर रहा हूँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये आया है,
हालांकि देखने में वही लग रहा है कि वोलाटाइल हुआ मतलब बायर्स अंदर आ गया। नहीं, यहाँ पे फिशी ये है कि सेलर्स क्यों इतना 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 वोलाटाइल हो गया। आई मीन नॉट, यू शुड नॉट से वोलाटाइल, आई मीन सेलर्स क्यों इतना नॉन वोलाटाइल हो गया, दैट्स अ प्रॉब्लम यहाँ पे फ्रॉम दिस फेस। अगर ये बहुत ज्यादा वोलाटाइलिटी से नॉन वोलाटाइल हो रहा है ना, मुझे उतना टेंशन नहीं है, दैट्स ओके। लेकिन नॉन वोलाटिलिटी से एकदम डीपर नॉन वोलाटिलिटी के और डेप्थ में चले जाना, दैट्स अ प्रॉब्लम। आई टोल्ड यू ये सारी चीजें क्या है, द चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। तो जब तक चेंज ऑफ स्ट्रक्चर पे ध्यान नहीं रहेगा, ये सब चीजें कंफ्यूज हो जाओगे। क्योंकि अगर जैसे जो नॉन वोलाटाइल और वोलाटिलिटी की मैं जो बात कर रहा था, वो चीज नहीं समझ में आएगा प्रॉपरली इन डेप्थ जब तक आप चेंज ऑफ स्ट्रक्चर पे फोकस नहीं रखोगे। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो मैं बोल रहा हूँ, इसमें से ये पैटर्न में से प्राइस ये पैटर्न में आना, ये वोलाटिलिटी से आप इसको डिफाइन नहीं कर पाओगे। किससे डिफाइन कर पाओगे, चेंज ऑफ स्ट्रक्चर से। अभी तक का मार्केट का स्ट्रक्चर क्या था, ये, और सडनली क्या हो गया, ये स्ट्रक्चर में फर्क है, दैट्स अ प्रॉब्लम। आई मीन नॉट प्रॉब्लम बट दैट्स द हिंट, दैट्स द हिंट दैट ओके समथिंग इज गोना चेंज, राइट। सो अगेन एडवांस का टॉपिक में आएगा, नॉन वोलाटिलिटी है तो फिर नॉन वोलाटिलिटी का भी स्टेजेस, यू नो दिस स्टेज, फिर वहां से और डेप्थ में जाना। जस्ट गिव मी वन सेकेंड, आई नीड टू जस्ट ओपन द डोर, जस्ट गिव मी वन सेकेंड, आई विल कम बैक। ओके, आई डोंट थिंक इन द इतना डिटेलिंग के साथ मैं आज दूसरा कोई टॉपिक कर पाऊंगा। आई थिंक दिस विल बी द ओनली टॉपिक, बट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। इवन जब चेंज ऑफ ट्रेंड भी करेंगे, ये सारी चीजें, ये ऑर्डर फ्लोज ही आपको काम आएगा बेसिकली चेंज ऑफ ट्रेंड में भी। ऑलराइट, एनी हाउ, ये जो पार्ट मैंने बताया, ये अगेन अ पार्ट ऑफ एडवांस कोर्स। तो उसमें अलग अलग स्टेजेस हम लोग करेंगे कि वोलेटिलिटी के अंदर वोलेटिलिटी, इवन दैट्स अ चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। तो इसीलिए आप आपको सिर्फ खुद को इस तरीके से बिल्ड करना है कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, अभी से जब भी आप चार्ट को देखोगे, यू विल ऑलवेज सी द चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, किस स्ट्रक्चर में आप हो फिर, और वहां से प्राइस किस स्ट्रक्चर में जा रहे हैं। जब भी उसमें कोई शिफ्ट दिखेगा, बी केयरफुल, चाहे वो ट्रेन के अंदर हो या ट्रेन के अंदर, इन द सेंस आप ट्रेन में जा रहे हो, लेकिन हर एक अप ट्रेन का एक नेचर होता है, राइट। कोई भी डाउन ट्रेंड, अभी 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 से लेकर आप पीछे देख लो, जितने भी शायद आपने लास्ट 10 ट्रेड आपने किए होंगे, उसमें अगर 5 अप ट्रेंड आपने ट्रेड किए, 5 अप ट्रेंड का 5 अलग अलग स्ट्रक्चर का आपने ट्रेड किया, यू कैन डिफाइन, सिर्फ आपने उस नजरिया से उसको देखा नहीं था, दैट्स द डिफरेंस। अगर आप उसको थोड़ा एनालाइज करोगे तो आप देखोगे 5 अप ट्रेंड था, लेकिन 5 अप ट्रेंड का 5 अलग अलग नेचर था, 5 अलग अलग ऑर्डर फ्लोस था, यू कैन सी। अभी से उसमें ध्यान रखना है, अभी से फोकस हमें धीरे धीरे शिफ्ट करना है उसकी तरफ, बिकॉज प्राइस एक्शन ट्रेडिंग इज ए स्किल सेट, और ये स्किल सेट को हमें डेवलप करना है। कोई रूल बेस में नहीं जाना है कि 1 + 2 = 3, फिर ये प्राइस एक्शन ट्रेडिंग नहीं है, फिर नहीं हो पाएगा चीज है। चलो, आई थिंक आई शुड नॉट गो फॉर वाटर, ओ मोमेंटम ब्रेक हो गया। ऑलराइट, सो इतना ये लास्ट 2 चार्ट्स में डिस्कशन की बात, आई गेस ये भी आप ट्रैक कर सकते हो, यू नो वोलाटाइल नॉन वोलाटाइल मोमेंटम, नॉन वोलाटाइल मोमेंटम हियर, गेन नॉन वोलाटाइल मोमेंटम, नॉन वोलाटाइल मोमेंटम, ये भी नॉन वोलाटाइल मोमेंटम में है, प्राइस इज नॉट एज सच फॉलिंग, राइट। हालांकि यहाँ पे ये है स्विंग, यू नो, बट अगर आप इससे देखोगे तो दिस विल बी ऑलमोस्ट 50, 40 to 50%, राइट। तो
40-50%, I mean 20% plus hota to ek major swing mein consider hota hai, lekin aapko yahan pe in terms of order flows, halaki hai 50% retracement, but still you won't say it's a major swing. Yeah, it's a major swing, but aap utna isme ye nahi bologe ki nahi price volatile ho gaya ya corrections aa rahe bahut zyada, kyunki selling pressure nahi hai. You got it? This, you see this sell off, do you feel the pressure of the sellers? You don't feel as such. लेकिन फिर यहाँ पे क्या होता है, ये काफी है आपको ये समझने के लिए कि अभी जैसे फॉर इन टर्म्स ऑफ चेंज ऑफ ट्रेंड, एक बेसिक चेंज ऑफ ट्रेंड का स्ट्रक्चर ये होता है कि लास्ट हायर लो को ब्रेक नहीं करना चाहिए, लेकिन वो एक बेसिक स्ट्रक्चर है. और भी चीजें हैं उसमें देखने के लिए इन टर्म्स ऑफ ऑर्डर फ्लोस, राइट? तो ये होता है. लेकिन अगर मैं चेंज ऑफ ट्रेंड भी हटा दूं, मैं बोलता हूँ कि चलो आपको नहीं मालूम चेंज ऑफ ट्रेंड क्या है, मैं सिर्फ चार्ट को यहाँ तक रख दूं, तो क्या ये आपके लिए काफी नहीं है ये बोलना कि चलो ये मोमेंटम नाउ इट्स फिशी, नाउ वी विल हैव टू लुक एट इन अ डिफरेंट वे. या तो वो भी छोड़ दो. जनरली जब आपको दिख रहा है, अच्छा चेंज ऑफ ट्रेंड की पीछे लॉजिक क्या है, लास्ट हायर लो, दैट्स ओके. बट अगेन लास्ट हायर लो क्यों है, मैं चेंज ऑफ ट्रेंड के टॉपिक पे भी बात कर रहा था कि दैट्स अगेन क्या है, चेंज ऑफ स्ट्रक्चर है, राइट? और अगर मैं उसको भी छोड़ दूं, मैं सिर्फ ऑर्डर फ्लोस पे बात करूं, ना मुझे चेंज ऑफ ट्रेंड पता है, ना मुझे स्ट्रक्चर पता है, मुझे सिर्फ वोलेटिलिटी देखना है, क्योंकि अभी का टॉपिक वोलेटिलिटी है. तो अगर मैं यहाँ पे कहीं भी तो बाय किया हो, और अगर मैं स्टॉप लॉस को ट्रेल करता जा रहा हूँ, तो कहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस ट्रेल करना चाहिए? यहाँ पे मैंने अगर बाय किया कहीं ना कहीं और मार्केट काफी नॉन वोलेटाइल है, तो फिर मुझे आइडिया क्या आना चाहिए कि यार जब तक ये नॉन वोलेटिलिटी मेंटेन है, मैं इसमें रहना चाहता हूँ. क्योंकि मुझे इतना पता है कि अगर वोलेटिलिटी आ गया, फिर इसमें या तो फ्लैट जाएगा, या तो इतना स्मूथ मोमेंटम नहीं रहेगा, तो मुझे नहीं रहना है. ओके, दैट्स आइडिया. तो फिर आपको क्या लगता है कि कहाँ पे आने से इसका नॉन वोलेटिलिटी खत्म हो जाएगा, कौन से लेवल पे लगता है आपको? ये लेवल पे नहीं लगता, क्योंकि ये लास्ट मतलब यहाँ पे एक स्विंग है, और अगर इतना भी सेल ऑफ हुआ इसमें, यहाँ तक इतना भी सेल ऑफ हुआ, या आई गेस मेरे लिए और थोड़ा नीचे मैं ले लूंगा उसको. हालांकि जब तक अगर यहाँ पे आ जाएगा तो उसका चेंज ऑफ स्ट्रक्चर भी हो जाएगा. चेंज ऑफ स्ट्रक्चर क्यों हो जाएगा, क्योंकि अभी तक तो लास्ट हायर लो तो कभी आया नहीं, इतना सेल ऑफ तो कभी नहीं हुआ, कहीं नहीं हुआ. अगर ये यहाँ तक भी आ जाता है, मैं ये कैंडल छोड़ दो, भूल जाऊँ, लेकिन मैं बोलता हूँ कि अगर यहाँ तक भी आ जाता है, क्या कहीं ना कहीं स्ट्रक्चर को चैलेंज करना नहीं हुआ, ओवरऑल स्ट्रक्चर को? फुल रिट्रेसमेंट अभी तक हुआ, फुल रिट्रेसमेंट कहीं पे भी नहीं है, कहीं पे भी. तो अगर मैं इसके नीचे भी स्टॉप लॉस लगाता हूँ, क्या कुछ सेंस बनता है? या बनता है, राइट? इसीलिए बहुत बार आप देखोगे जब चेंज ऑफ ट्रेंड का लेयर को टेस्ट होता है ना, फिर उसके बाद पीछे का हाई को तोड़ना इसके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है. अब देख लो चार्ट पे जाओ, और ऐसी मोमेंटम के बाद चेंज ऑफ ट्रेंड का टेस्ट होना, इसको बोल जाओ कि ये नीचे नहीं आया, सपोर्ट पे होल्ड किया, फिर इसने ऊपर टर्न किया, लेकिन फिर काफी सारे चार्ट में आपको दिखेगा यहाँ से रिजेक्शन आते हैं, जो कि आई थिंक लास्ट चार्ट में भी हुआ था. यहाँ पे ऊपर जा रहे, ये लास्ट हाई है, ये चेंज ऑफ ट्रेंड है इसके लिए. बट अगेन ये बेसिक चेंज ऑफ ट्रेंड है, इसमें और भी चीजों को हमें देखना है एडवांस में जाके. ओके, सो वापस से प्राइस आता है, सॉरी ये फिट अच्छा चेंज ऑफ ट्रेंड में तो यहाँ पे कहीं आया नहीं है, एक्चुअली चेंज ऑफ ट्रेंड में आया नहीं है, बट यू नो इट्स वेरी क्लोज. सो जनरली अगर एक 80-90% तक भी की लेवल तक आ जाता है, यू कैन कंसिडर कि उसने टेस्ट कर ही लिया, क्योंकि फिर ओवरऑल वो उसका लॉस ही है. अगर कोई चीज़ 100 रुपये से 200 रुपये तक गया, फिर वापस से 100 के आसपास आ जाता है, तो आपको बाइंग मतलब ये जो रिट्रेसमेंट, ये रिट्रेसमेंट हम लोग क्यों देखते हैं कि एक 40-50% हो या 30-20% हो फिर ऊपर जाए, ताकि इसका जो इम्पल्स मूव है, जो कि ये बाइंग की ताकत है, ये समझ में आए कि यहाँ पे भी वो ताकत है, अभी भी जिंदा है वो ताकत. लेकिन अगर कोई चीज 100 पॉइंट ऊपर चढ़ के 90 पॉइंट्स नीचे ही आ गया, तो फिर वो ताकत थोड़ी है इसका, जो इम्पल्स मूव है इसका, जो मेन मूव था, ये ताकत थोड़ी दिखता है उसमें, नहीं दिखता है. वो चाहे 80% आ जाए या 90% आ जाए, 100% आ जाए, उतना खास फर्क नहीं है, यू नो. सो बेस्ड ऑन दैट, इसमें जब ये फिर से टर्न किया, ये लास्ट लोअर हाई, लास्ट हायर हाई था, हायर हाई स्विंग है, यू नो. सो जो अटकने की बात मैं कह रहा था, सो अदर देन दिस
आप आपकी चार्ट में जाओ, चार्ट में जाके इस चीज को टेस्टिंग करें कि जब भी नॉन वोलाटाइल हुआ, फिर वहां से नॉन वोलाटाइल से मार्केट वोलाटाइल में निकला, फिर जब चेंज ऑफ ट्रेंड से, मतलब ट्रेंड वगैरह सब कुछ इंटैक्ट है. सी दिस इज व्हाट आई एम सेइंग, जब ट्रेंड वगैरह सब कुछ इंटैक्ट है, एवरीथिंग इज गोइंग फाइन, उसी टाइम को अगर आप रिवर्सल को कैच कर सकते हो, दैट्स टैलेंट. आई मीन दैट्स स्किल सेट, दैट्स स्किल सेट. टर्न होने की बात, बहुत दूर नीचे जाने की बात, वो तो है, वो तो वैसे भी दिख जाएगा आपको. लेकिन अगर आपको प्राइस, वो तो आपको इंडिकेटर भी बहुत बार दिखा देगा बहुत सारी जगह पे, यू नो. लेकिन अगर हमें काउंटर करना हो, या काउंटर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जिस ट्रेन में हम लोग अभी बैठ चुके हैं, उस ट्रेन से एक्चुअली कब निकलना है, व्हेन इज द राइट टाइम, एक्चुअली व्हेन इज द राइट टाइम उस ट्रेन से हम निकल जाए, और ऐसा ना हो कि निकलने के बाद फ्रेश मोमेंटम आ गया, उसका चांसेस काफी कम हो. मतलब जितना निचोड़ सकते हैं उस ट्रेन से, उतना लेके एक लेवल पे निकल जाए, और फिर ऐसा ना हो जाए कि वहां से प्राइस और 200 पॉइंट ऊपर गया, यू नो. मतलब कहीं ना कहीं हमारा जो एग्जिट था गलत था, क्योंकि हमारा पूरा ट्रेडिंग में मकसद क्या है, व्हेन यू आर राइट यू मेक मैक्सिमम. जब भी आप सही होते हो, मैक्सिमम उसमें से पैसा निकाल लो, और जब गलत होते हो, जितना जल्दी सबसे पहले आप ही निकलो उसमें से. और आप गलत होते हो इन द सेंस क्या सा, स्टॉप लॉस हिट होने से नहीं, जब भी आपका प्राइस एक्शन लॉजिक की स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है. ये कोई स्टॉप लॉस की बात नहीं है, स्टॉप लॉस होता है कि जिस लेवल पे हमारा स्टॉप लॉस वहाँ पे होता है, जहाँ पे हमें लगता है कि अगर ये स्टॉप लॉस इस लेवल पे हिट होता है, फिर मेरा जो जिस स्ट्रक्चर को मैं ट्रेड कर रहा था, वो स्ट्रक्चर आगे जाके और वैलिड नहीं है, उसका वैलिडिटी खत्म हो जाता है. ओके, दैट शुड बी योर स्टॉप लॉस. ऐसा कोई उसमें मेथड नहीं होना चाहिए कि नहीं मुझे 10 पॉइंट के, बहुत लोग करते हैं 15 पॉइंट के स्टॉप लॉस, 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस, वो गलत है. ऑन एन एवरेज एक आ ही जाता है, जैसे इंट्राडे में जो स्टैंडर्ड अकाउंट हम लोग ट्रेड करते हैं 2 लाख का, और 1000 रुपीज के रिस्क के हिसाब से, उसमें मैंने बताया आप लोगों को एक 12 से 14 पॉइंट के स्टॉप लॉस होता है ऑन एन एवरेज. और इसीलिए वो 1000 की रेंज में, कभी 950 स्टॉप लॉस होता है, कभी 1050 स्टॉप लॉस होता है, उसमें फिट होता है. ओके, सो ये चेंज ऑफ स्ट्रक्चर यहाँ पे है, एंड उसके बाद ये अलग बात है. अभी देखो यहाँ पे जो वोलेटिलिटी है, ये वोलेटिलिटी कहीं ना कहीं ये सेल ऑफ था, फिर ये भी सेल ऑफ था, लेकिन फर्क है दोनों में. वोलेटाइल मोमेंटम से नॉन वोलेटाइल हो गया ये मोमेंटम धीरे धीरे. एंड क्या होता है, इसको समझना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आपको दिखता है कि इतना वोलेटाइल है यहाँ पे सेलिंग प्रेशर, तो जस्ट बिकॉज वहां पे सेलिंग प्रेशर, इसलिए नहीं जाना है, क्योंकि वहां पे बहुत वोलेटिलिटी के साथ सेलिंग प्रेशर है, तो आपको स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस ज्यादा है. सो लेट द मार्केट कूल डाउन. सेल ऑफ प्रेशर है, ट्रेंड चेंज हो रहा है, ठीक है, लेकिन अभी एंट्री के लिए सही लोकेशन नहीं है, क्योंकि मार्केट बहुत वोलेटाइल है. तो जो भी आप स्टॉप लॉस लगाओगे ऊपर या नीचे कहीं भी, तो देयर आर चांसेस वो हिट हो. तो इसीलिए उस मार्केट को थोड़ा स्टेबल होने दो, वोलेटिलिटी से नॉन वोलेटाइल मोमेंटम में आने दो, एंड देन मार्केट इज योर्स. बहुत सारे मौका मिलेगा उसके बाद, क्योंकि फिर वन वे कंट्रोल आ जाएगा ना, क्योंकि यहाँ पे स्टॉप लॉस भी हिट हो रहे हैं, ये जो है स्टॉप लॉस भी हिट हो रहा है बायर्स का, और ओवरऑल ये ट्रेंड के साथ कुछ बायर्स लोगों ने कोशिश भी कर रहे हैं कि चलो इस ट्रेंड के साथ थोड़ा, क्योंकि यहाँ से अगर कोई बाइंग का देख रहा है और ऊपर प्राइस जाता गया और उसको नहीं मिला, यू नो, तो कहीं ना कहीं वो लोग ये भी कोशिश करते हैं कि चलो नीचे के लेवल पे लिया जाए उसको, एंड फिर वर्कआउट नहीं होता तो फिर ओवरऑल ड्रेन हो जाता है जो भी बायर्स है. फिर ओवरऑल बायर्स को मार्केट से ड्रेन करके सेलर्स को कंट्रोल लेने में थोड़ा टाइम तो लगता है उसमें, और वो जो ड्यूरेशन है उस ड्यूरेशन में ही वोलेटिलिटी आता है, क्योंकि प्रेशर ऑर्डर फ्लोस दोनों तरफ होता है, बाइंग का भी सेलिंग का भी. एंड फिर एक बार जैसे स्टेबल हो गया, नाउ यू हैव द मार्केट, नाउ प्ले. Anyhow, I think जो लोग ऑलरेडी पुराने मेंबर्स हैं उनको काफी सी चीजें समझ में आ रहा है, लेकिन जो एकदम नए मेंबर्स हैं उनको बहुत सारी चीजें नहीं समझ में आ रहे हैं, दैट्स ओके. ये एक दिन में समझने वाली बात नहीं है, ऑटोमेटिकली जैसे जैसे हम लोग ऑन ए डेली बेसिस करते जाएंगे, यू नो, मंडे टू फ्राइडे जो भी ट्रेड्स में शेयर करते जाऊंगा उसमें ये सारे डिस्कशन रहेंगे, क्योंकि मैं आपको बोल रहा था, आई मीन दिस इज फॉर मी, ये सबसे पहले मेरे खुद के लिए है कि ये जो सोच है, जो थॉट्स प्रोसेस है, ये कहीं रिकॉर्ड हो, मेरे खुद के एक जर्नल बने, उसका वीडियो जर्नल्स बने. ये मैं लिख नहीं सकता, इट्स नॉट पॉसिबल, राइट. तो इसीलिए मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट है इस काम में, और आई मीन इंशाल्लाह ताला आई डू इट ऑन डेली बेसिस. सो उसमें जैसे जैसे आप देखते जाओगे, करते जाओगे, बहुत सारी चीज़ें क्लियर होता जाएगा उसमें से ऑटोमेटिकली. इसमें क्या हो रहा है, फ्लैट, नॉन वोलेटाइल, अगेन नॉन वोलेटाइल,
non-volatile, and then कुछ समझ में आ रहा है इसमें अभी जैसे मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था आप कुछ भी ट्रेड करो उसमें एक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा क्या स्ट्रक्चर है इसका ट्यू ट्यू टू टू ट्यू ट्यू टू टू हाँ सो इससे क्या समझ में आएगा इससे मतलब फायदा क्या फिर ये तो चलो समझ गया फिर फायदा क्या फायदा यह है कि जब जब फ्लैट में आई मीन जनरली जब आप स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हो तो बहुत सारे सिचुएशंस में हम लोग की लेवल्स की सबसे बेस्ट स्टॉप लॉस ट्रेल करते हैं राइट तो अगर आपके पास एक फ्लैट मार्केट है तो फ्लैट मार्केट की हिसाब से भी फिर मतलब डाउन ट्रेंड है फिर फ्लैट मार्केट है फिर फ्लैट मार्केट का ब्रेकआउट के ब्रेकआउट स्ट्रक्चर के हिसाब से भी स्टॉप लॉस ट्रेल करते हैं राइट तो जब आपको ओवरऑल ऑर्डर फ्लोस के नेचर ही ये दिखेगा कि ये ट्रेन के स्ट्रक्चर ये है कि इट गोज इट गिव्स यू सम मोमेंटम एंड देन इट गोज फ्लैट फॉर सम टाइम देन गिव्स यू मोमेंटम फिर इट गोज फॉर फ्लैट फॉर सम टाइम फिर उस फ्लैट स्ट्रक्चर के हिसाब से स्टॉप लॉस ट्रेल करना उस ट्रेन के लिए रिस्की है क्योंकि उस फ्लैट स्ट्रक्चर को ब्रेक करना उसका चेंज ऑफ स्ट्रक्चर नहीं होगा क्योंकि उसी स्ट्रक्चर के अंदर वो चल रहा है वो यू गेटिंग इट आई मीन जनरली इसमें आप शॉर्ट हो कहीं ना कहीं शॉर्ट हो एंड लेट्स से यहाँ पे एक फ्लैट स्ट्रक्चर है और ये फ्लैट स्ट्रक्चर का ब्रेकडाउन पे या ब्रेकआउट पे आप नेक्स्ट ट्रेड के लिए जाओगे या इस हिसाब से आप स्टॉप लॉस को भी ट्रेल कर सकते हो राइट बट इस हिसाब से अगर आपको स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है यू कैन नॉट बी वेरी मच यू नो ऐसा नहीं होगा कि आप स्टॉप लॉस को ट्रेल नहीं करोगे बट यू कैन नॉट बी वेरी मच यू कांट कीप वेरी टाइट स्टॉप लॉस फॉर दिस बिकॉज ये फ्लैट मार्केट स्ट्रक्चर जनरली फ्लैट मार्केट स्ट्रक्चर कब बनते हैं एक ट्रेन की बात इस यूजुअल केस में 80% केस में फ्लैट मार्केट स्ट्रक्चर का मतलब ही होता है प्राइस एक्शन लॉजिक के हिसाब से या तो जो फ्लैट या तो उसमें एक्युमुलेशन हो रहा है या तो डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है दोनों तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन इन द सेंस अगर कोई इंस्टीट्यूशन ने अगर पांच लेट्स से यू नो 100 crores का कोई शेयर बेचा है तो ऑन द स्पॉट ही कांट एग्जिट तो उसको एक रेंज बनाकर उसको निकलना पड़ता है सेम वाइस वर्सा तो फिर रेंज बनता है तो फिर वहाँ पे क्या होता है डिस्ट्रीब्यूशन होता है डिस्ट्रीब्यूशन के बाद फिर और लोअर रेंज पे जाकर और फिर और डिस्ट्रीब्यूट करते हैं उसमें यू नो सो दैट्स हाउ द एक्युमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन इज हैपनिंग लेकिन जब आपको इसका ट्रेन का ही कोई हिस्सा भी मिलेगा ये कि फ्लैट हो रहा है फिर ट्रेन में जा रहे हैं फिर फ्लैट हो रहा है ट्रेन में जा रहे हैं तो फिर इस ये फ्लैट मार्केट अगर ओवरऑल प्राइस एक्शन का यू नो फ्लैट मार्केट अगर ओवरऑल प्राइस एक्शन का नेचर का हिस्सा है तो फिर इसमें मैक्सिमम चांसेस है कि आपका फॉल्स ब्रेकआउट हो एंड वापस ये नेचर में आ जाए यू आर गेटिंग इट और आई थिंक आई वाज नॉट एबल टू मेक यू अंडरस्टैंड दिस पार्ट चलो इस पार्ट को फिर से करता हूं यू नो बहुत बार ये भी होता है डाउन ट्रेंड एंड देन इट गोज प्रीटी वोलेटाइल मतलब एक लोअर हाई का डाउन ट्रेंड है और काफी नॉन वोलेटाइल मोमेंटम हो एंड देन सडनली इसमें वोलेटिलिटी आ जाए बट वो वोलेटिलिटी काफी ह्यूज रेंज का हो फिर एक नॉन वोलेटाइल मोमेंटम आ जाए मतलब जब भी वो ट्रेंड में आता है ट्रेंड में नॉन वोलेटाइल मोमेंटम के साथ आता है और जब भी वो फ्लैट में जाता है तब इट गोज वेरी वोलेटाइल सो ये क्या है अगर नॉर्मली मैं डिफाइन करूँ ये इसका नेचर है दिस इज हाउ इट्स वर्किंग आउट ओके अभी ये नेचर कब ब्रेक होता है जिस तरीके से यहाँ पे ये नेचर है फ्लैट डाउन ट्रेंड तो फिर अगर यहाँ पे वापस से मार्केट फ्लैट जाता है और आप आपका स्टॉप लॉस को कहीं ना कहीं इसके ऊपर ट्रेल करते हो कहीं ना कहीं सो इन दिस सिचुएशन दिस विल बी रिस्की कि फ्लैट मार्केट के हिसाब से आप आपके स्टॉप लॉस को ट्रेल कर रहे हो बिकॉज ये इसका नेचर का हिस्सा है तो आपको ये नहीं करना चाहिए फिर स्टॉप लॉस को किस हिसाब से ट्रेल करना चाहिए स्टॉप लॉस को ट्रेन के हिसाब से ट्रेल करना चाहिए कि जब यहाँ से
ये ब्रेकआउट होने के बाद जब यहाँ पे कोई दूसरा ट्रेन बिल्डअप हो बेस्ड ऑन दैट यू शुड ट्रेल योर स्टॉप लॉस एंड नॉट बेस्ड ऑन ये फ्लैट मार्केट, ये फ्लैट मार्केट के हिसाब से नहीं। सो ये आप कब कर पाओगे, जैसे यहाँ पे, यहाँ पर भी सेम सिचुएशन है कि अगर आप ये इसके ऊपर ब्रेकआउट होते ही आप जो ट्रेन में अगर आप ऊपर से बैठे हो और उससे आप निकल रहे हो तो दैट शुड नॉट बी ए गुड स्ट्रैटेजी इन दैट केस, क्योंकि सिर्फ फ्लैट मार्केट को ब्रेकआउट हो जाना नॉट नेसेसरी कि आपको ये आपको ओवरऑल जो ट्रेन चल रहा है इसमें से बाहर निकल देना, ऐसा नहीं है कि जस्ट बिकॉज फ्लैट मार्केट वॉज देयर एंड देन उसका ब्रेकआउट हो गया फिर आपका पूरा ट्रेंड ही खत्म हो गया, नहीं। बिकॉज यू कैन एनी टाइम यू कैन हैव ए फॉल्स ब्रेक एंड प्राइस अगेन कम्स बैक टू द ओवरऑल चैनल अगेन, और इसमें फॉल्स ब्रेक होकर प्राइस को वापस से चैनल के अंदर आ जाने की चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि प्रोबेबिलिटी किस साइड में है, जो ओवरऑल नेचर है उस साइड में है, जो ओवरऑल ऑर्डर फ्लोस के नेचर है उस साइड में प्रोबेबिलिटी काम करेगा इसमें। जैसे वोलेटिलिटी या नॉन वोलेटिलिटी में थोड़ी देर पहले जो डिस्कशन चल रही थी उसमें ये चीज़ काफ़ी ईजी था कि इस तरीके से कोई चीज़ जा रहा है एंड देन सडनली वोलेटाइल होता है, या ये भी छोड़ दो सिंपल जो चीज बात कर रहे थे नॉन वोलेटाइल मोमेंटम है एंड सडनली वोलेटाइल होता है, ये आपको क्लियर कर देता है स्ट्रक्चरल चेंज कि नॉन वोलेटाइलिटी या नॉन वोलेटाइलिटी से डायरेक्टली वोलेटाइलिटी आपको देखने को मिलता है एंड इसको रिवर्स करने की कोई तरीका नहीं है बेसिकली। बट यहाँ पे नॉट नेसेसरी ये रिवर्स ना हो, क्योंकि जो बस एक चैनल है मेजर फॉल्स ब्रेक हो सकता है एंड देन इट कैन कम बैक डाउन। सो ऐसी सिचुएशन में ये अगेन डिपेंड करता है कि ऑर्डर फ्लोस का आप किस तरीके से पढ़ रहे हो, ऐसी सिचुएशंस में आपको यह तो चेंज करना है बेस्ड ऑन द मेजर स्विंग्स, बेस्ड ऑन द मेजर स्विंग्स ट्रेन का, क्योंकि जो फ्लैट मार्केट आपको 5 मिनट में देख रहा है ये फ्लैट मार्केट जो फ्लैट मार्केट देन ट्रेन देन फ्लैट मार्केट ट्रेन ये स्ट्रक्चर आपको 5 मिनट में देख रहा है, ये स्ट्रक्चर आपको लोअर हाई के हिसाब से या नॉन वोलेटाइल मोमेंटम के हिसाब से हायर टाइम फ्रेम में दिखेगा, 15 मिनट या हाफ एन आवर के टाइम फ्रेम में दिखेगा। So it's better to trail stop loss using higher time frames. उसमें या तो 5 मिनट टाइम फ्रेम में ये ब्रेकआउट होने के बाद let the market build a trend towards upside. I mean ये structure को ये overall structure को ये challenge करे, not in terms of a break of the flat market, but in terms of a new trend build up, a new momentum build up. Anyways, I think ये थोड़ा complicated जा रहा आपके लिए, hopefully नए लोगों के लिए तो कुछ नहीं समझ में आएगा। So ये same topic हम लोग करेंगे, there will be more situations in the market, बहुत सारे situations आएंगे, so उसमें भी इस चीज़ को करेंगे, तो जब real time market में करेंगे सीखेंगे चीज़ें ज़्यादा better तरीके से समझ में आएगा। अच्छा यहाँ पे एक चीज़ बोलना बाकी रह गया था, डाउन ट्रेंड देन यू आर गोइंग डाउन, तो कहाँ पे जाके आपको दिख रहा है वोलेटिलिटी, यहाँ पे फर्स्ट टाइम यू सी द बाइंग पुश राइट, बट ये एक्चुअली आगे चल के भी ये नीचे की तरफ ही कंटिन्यू हुआ, ये आगे का चार्ट नीचे की तरफ ही है, बट यहाँ पे यू गेट द फर्स्ट बाइंग पुश, और जैसे कि मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था आपको, क्योंकि यहाँ पे ये नेचर के साथ जा रहे प्राइस, सो अगर प्राइस जाके पीछे का इसको टेस्ट भी करता है ना तो भी इसमें पैनिक होने की कुछ बात नहीं है। एक्चुअली ये पॉइंट मैं पॉइंट आउट करना चाह रहा था एंड ऑफ द डिस्कशन, वो था कि जितना नीचे गिरे उतने ऊपर खींच ले, हालांकि यहाँ पे वोलेटिलिटी है लेकिन यहाँ पे एक फ्लैट स्ट्रक्चर बिल्डअप होने से हमें उतना कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा, यू नो, क्योंकि ये ओवरऑल जो ट्रेंड है इसका नेचर ही वैसे ही है, फ्लैट जाता है ट्रेंड बनाता है फिर फ्लैट जाना कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ इतना फर्क है कि ये जो फ्लैटिश मोमेंटम है ये थोड़ा लेंथ बढ़ गया उसका, यहाँ से और यहाँ से इसका लेंथ बढ़ गया, क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ पे वोलेटिलिटी आया ना और पहली बार आपको इतना बड़ा स्विंग देखने को मिला, जूप जाप पहली बार देखने को मिला, होपफुली इट शुड बी क्लियर। ओके लॉस्ट चार्ट, यहाँ पर मैंने तो कुछ सोचा था एक्चुअली। ओके दिस इज ये भी स्ट्रक्चर को समझने के लिए ओवरऑल, यू नो ये स्ट्रक्चर है,
पुलबैक्स काफी देखने को मिलता है राइट, एंड देन वापस ये ऊपर गया, तो फिर एक्चुअली आप पूरा ओवरऑल देखोगे हर बार वो क्या होता है, पीछे का जो हायर हाई है उसके नीचे आता है राइट, फिर हायर हाई के नीचे आता है, एंड देन यहाँ पे भी फिर वही हायर हाई के नीचे आना, तो फिर ये मोमेंटम में आप ये एक्सपेक्ट कर ही सकते हो कि इसका जो हायर हाई है उसके नीचे आए। सो दिस इज बेसिकली ये बताने के लिए था कि जब अगेन इट्स अबाउट नेचर ऑफ द चार्ट, हर एक हाई ब्रेक पे प्राइस कम बैक टू उसका जो भी लास्ट हायर हाई था उसके नीचे, तो वोलेटिलिटी काफ़ी है, तो इसमें अगर आप फ्लिप लेवल के हिसाब से ट्रेड करते हो तो दैट विल बी अ बिट रिस्की, क्योंकि इसका नेचर क्या है, प्रीवियस हाई को तोड़ के फिर वापस उसके नीचे आना, उसी तरीके से बहुत सारे बाउंसेस आपको देखने को मिलता है, दैट्स द नेचर इज गोइंग अप। सो दिस इज समहाउ सेम एज, ये चेंज ऑफ स्ट्रक्चर तो बोल नहीं सकते, हाँ इसमें एक स्ट्रक्चर है बट कोई चेंज ऑफ स्ट्रक्चर नहीं है, सिर्फ इस चीज़ को अगर हम लोग नहीं समझेंगे ना, तो फिर बहुत सारे स्टॉप लॉस हमारा हिट होगा। सो मार्केट का वोलेटिलिटी को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि बहुत सारे स्टॉप लॉस को ठीक से हैंडल किया जाए, स्टॉप लॉस प्लेसमेंट को ठीक से हैंडल किया जाए और ट्रेड्स को इनिशिएट करना आसान हो हमारे लिए, क्योंकि अगर आपका स्टॉप लॉस ऑन एन एवरेज 10-15 पॉइंट्स का है फॉर एग्जाम्पल इन निफ्टी, और आप ऐसे स्ट्रक्चर को फ्लिप पे ट्रेड करना चाहते हो तो मुश्किल है, नहीं कर पाओगे ऐसे स्ट्रक्चर को ट्रेड। तो फोकस सिर्फ यहाँ पर ना हो, फोकस ओवरऑल उसके स्ट्रक्चर पे भी हो, राइट। चलो आई एम टायर्ड नाउ, क्वेरीज टू टाइम सॉल्व पे कौन बोथ हुए, हाँ ये फॉल्स ब्रेक हो रहा है, आपका टारगेट ये है और प्राइस थोड़ा बहुत भी नहीं जा पाता है ठीक से उसकी तरफ, फिर नीचे आ गया, तो ये फर्स्ट फॉल्स ब्रेक है राइट। तो अगर ये फॉल्स ब्रेक होता है तो फिर यहाँ पे क्या एक्सपेक्टेशन होना चाहिए, ये की लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं हुआ, प्राइस नीचे जाना चाहिए, लेकिन फिर वो भी नहीं हो पाता है, ये आपका सेकेंड फॉल्स ब्रेक है, देन ये इनवैलिड हो जाता है, सिंपल है। फॉल्स ब्रेक देखना आपको बोथ द साइड, रमेश इज इट क्लियर, आई थिंक शरण का आज है एक चार्ट, मेंबर सेक्शन में पोस्ट किया शरण ने, ओके नहीं हो, नॉट गेटिंग दैट, वैलिडिटी ऑफ दिस लेवल, वन टू हियर द प्राइस ब्रोक अबव, when the price broke above did not give any momentum and broke down below again and did not give any momentum and hence we don't consider as valid anymore, not really bhai, break karne ka matlab ye nahi hai ki usko test karna, dono mein farak hai bhai, ek hota hai usko breakdown, jaise ye hota hai breakdown aur ye hota hai testing, ye hota hai false break, you know, so you can say ये ब्रेकआउट ऊपर की तरफ फेल गया नहीं बोल सकते, क्योंकि आपके पीछे ऑलरेडी रेजिस्टेंस यहाँ पे ही था, तो उसने रेजिस्टेंस पे गिरा, तो वी कैन से ये फेल गया,
लेकिन मैं मान लेता हूँ फेल गया, ये रेजिस्टेंस नहीं है, और मैं अज्यूम करता हूँ कि चलो ये वर्कआउट नहीं हुआ, एंड देन फिर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन नहीं हुआ, नीचे की तरफ दिस वॉज यू नो दिस वॉज ए फॉल्स ब्रेक एंड प्राइस प्राइस कमिंग बैक ऑफ योर दिस वन, दिस इज अ ट्रेड ब्रेकडाउन आप बोलोगे इसको, ये ब्रेकडाउन है, प्राइस को सस्टेन होना नीचे, एटलीस्ट एक कैंडल बने, वो एक्चुअली प्राइस एक्शन लॉजिक हिसाब से बोलना गलत है, बट एटलीस्ट यू नीड टू सी सम कैंडल सस्टेनिंग एक बेसिक लेवल पर समझने के लिए, एंड फिर ये सेल ऑफ नहीं आता है और फिर ये ऊपर की तरफ चला जाता है, ये ब्रेकडाउन नहीं है, क्योंकि आप अगर कोई भी सपोर्ट पे हम लोग बाई करेंगे तो उसमें माइनर फॉल्स ब्रेक तो होगा ही कम से कम, और माइनर फॉल्स ब्रेक या मेजर फॉल्स ब्रेक ब्रेकडाउन नहीं है, इसीलिए फॉल्स ब्रेक कहा जाता है। सो आगे की चीज आपको फिर गलत हो जाएगा, एनी हाउ आगे देखते हैं, चलो मान लेते हो कि वो ये यहाँ पे एज्यूम करते हैं कि यहाँ पे फेल गया, यहाँ पे फेल गया, ये लेवल अभी इनवैलिड हो गया, फिर बट एज द प्राइस मूव फर्दर द सेम मल्टीपल टाइम्स नॉट रियली, अगर ये फेल गया वापस यहाँ पे उसने फॉर एग्जाम्पल सपोर्ट लिया, बट यू नीड टू सी किस लेवल तक ये जा पा रहा है, you know? नहीं जा पा रहे ऊपर, वो पीछे का थोड़ा बैकग्राउंड का प्राइस एक्शन देखो, नीचे की तरफ आ रहा है, फिर इसके मोमेंटम अगर इसमें उतना ही ताकत होता तो फिर ये वापस क्यों आ रहा है, ऊपर मोमेंटम आना चाहिए था। ये तो व्हाट टू डू विच सच एन फॉर्म इन अ लोअर टाइम फ्रेम looks like false man, I don't know what I mean, this query is not matching up here properly, okay, so anything else, timing Sunday, so forex market in Indian time, you'll have to go to forex factory, Prashant, go to forexfactory.com, you know about forex factory, you'll have to set Indian time in there, it will show you everything, what time market is opening, what news are coming in terms of India, yeah that's it, generally Sunday raat ko market khul jati hai, Sunday kyunki unke liye Monday ho jata hai, to Sunday raat ko khul jati hai, baki Friday night ko band ho jata hai, yes, aur forex legal nahi hai India ke liye, तो बी केयरफुल, काफ़ी सारे ब्रोकर्स हैं जो सिर्फ आपसे पैसे लेंगे और जब आपकी लॉस होंगे तो लोग रहेंगे, जब प्रॉफिट होगा तो फिर पैसे नहीं देंगे, बी वेरी केयरफुल, एट द सेम टाइम आई मीन देयर आर प्रॉब्लम्स फ्रॉम द सेबी आल्सो, सेबी या फेमा कभी प्रॉब्लम्स है, सो बी केयरफुल, आई मीन इवन इंडिया में काफ़ी सारे ब्रोकर्स भी है, ऑफिस खोल के बैठे हैं, बट सिर्फ उनको एक बार बोलो कि लीगल है नहीं है, पूछो, फिर दे विल ट्राई टू कन्विंस यू, बट वॉन्ट यू टेल दैट नहीं मुझे फेमा से कुछ इन्फॉर्मेशन निकलना है आपके बारे में फेमा से, तो देन दे विल स्टॉप कॉलिंग यू फॉर श्योर, ओके थैंक यू गाइस, आई सी यू गाइस, आई डोंट नो कल होगा कि नहीं, बट हमारा जो रेगुलर संडे सेशन, आज एक्चुअली मेरा प्लान था कि मैं सारे टॉपिक कंप्लीट कर दूँ, लेकिन अगेन मार्केट इज मार्केट, सो वी जस्ट kept on टॉकिंग द टॉपिक, anyhow, so I'm not sure, I'm meeting you tomorrow, but I'll be seeing you guys on Sunday in our regular Sunday session, so I'll see you guys by 9:30 I guess, because on Sunday I have some meeting after 12, so we'll try to finish it up within 11:30 at the max, yes Prashant jaldi. Prashant, I think I'll answer you on thank you. From which date? You have the channel, so you just go back and see. Since November, I started the channel. I guess on October, September, October, something.
नवंबर से सारा डेटा है, आप पीछे से चेक कर लो। निफ्टी एक्सपायरी वही मैं बता रहा हूँ आपको, लास्ट ईयर अक्टूबर, आई थिंक लास्ट ईयर सितंबर अक्टूबर ऐसा कुछ रहेगा। या थैंक यू, ओके आई सी यू गाइस।